فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليزل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا صدق الله العظيم محترم معزز سامعین کرام پردہ نشین خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اپنا بیان کرنے اور اپنی تقریر شروع کرنے سے قبل آپ کے سامنے دو باتیں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ ماشاء اللہ یہاں پر ہم لوگ جو جمع ہوئے ہیں گرچہ ہمارا گاؤں دیکھنے کے حساب سے بہت چھوٹا سا قصبہ ہے چھوٹا سا ایک علاقہ ہے جسے کمال الدین ٹولہ کے نام سے ہم جانتے ہیں لیکن خدا کا شکر ہے اس گاؤں کے اندر اتحاد ہے اور اس گاؤں کے اندر اجتماعیت کی بنا پر آج جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ چند دنوں میں اس کام کو سب لوگوں نے مل جل کر یہاں تک پہنچایا ہے اس کے لیے میں سبھی کا شکر گزار ہوں اور خاص طور سے جو ہمارے گاؤں سماج کی بہن بیٹیاں ہیں جو ماشاءاللہ بڑے جذبے کے ساتھ ہمت کے ساتھ مسجد کے کام میں تعمیر و ترقی میں حصہ لیتی ہے رات رات تک میں ان سب کا شکر گزار ہوں اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے لیکن ایک بات افسوس سے کہوں گا کہ بار بار اعلان ہونے کے باوجود بھی کچھ لوگ بڑے بھیڑ بن جاتے ہیں وہ مسجد تک نہیں پہنچتے یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے یہ عارف کا گھر نہیں ہے یہ میرے گھر سے آپ نہیں آ رہے کہ ہاں چلو عارف کا فائدہ ہوگا نہیں یہ خدا کا گھر ہے اس لیے ہم سب لوگ مل جل کر کام کریں انشاءاللہ اور جلد سے جلد تعمیر و ترقی کا کام تیزی سے بڑھے گا اس لیے میں گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ کو آواز دی جائے اعلان کیا جائے آپ ٹوٹ پڑے مسجد کے کام میں حصہ لیں کچھ نوجوان ابھی بھی ہیں جو سڑکوں پر ہیں ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا اور کچھ خواتین اپنے گھروں پر ہیں وہ بھی باہر کو آ جائیں اور یہاں پر محمد حمید بھائی کے گھر کے پاس بھی ماشاءاللہ کچھ عورتیں بیٹھی ہیں حاجی شبیر صاحب کے چھت پر بھی ہیں دونوں جگہ میں سے کہیں بھی بیٹھ کر آپ سنیں انشاءاللہ تاکہ آپ کو معلوم چلے گا کہ ہمارا اسلام کیا ہے ہمارا دین کیا ہے میں آپ کو بتا دوں میں نے قرآن شریف کی آیت تلاوت کی ہے جس کا تعلق محرم سے تو نہیں ہے کیونکہ کچھ لوگ نے ہمیں اشارہ کیا اور کچھ لوگوں نے مجھے ایک ذمہ داری دی اور ایک عنوان دیا کہ آپ گاؤں سماج کے بچے ہیں بیٹا ہے آپ ہی سماج کا تو گاؤں سماج کے اوپر بات کریں انشاءاللہ محرم کے عنوان سے ماشاءاللہ ہمارے امام صاحب بڑی اچھی کم وقت میں بڑی اچھی نصیحت کی اور جو بچی کچی ہے انشاءاللہ ہمارے مہمان خصوصی حضرت مولانا مفتی قمر عالم صاحب دامت برکاتہ ملا لیا انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے بات رکھیں گے میں مختصر آپ کو سماج کے اوپر روشنی ڈالنا چاہتا ہوں جس سماج کے اندر ہم سانس لے رہے ہیں کیونکہ اس سماج کے اندر میں نے دیکھا اور یہ ہمارا گاؤں ہے اور اس گاؤں کا ٹائٹل ہے کمال الدین ٹولہ سے شروع ہوتا ہے یعنی اس گاؤں کے نام کے اندر دین کا لفظ ہے یہ اس گاؤں کی سب سے بڑی خوش قسمتی ہے کہ اس گاؤں کے نام کے اندر دین آ گیا لیکن جب سے یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ آیا ہے تب سے اس گاؤں کے اندر دیکھ رہا ہوں کہ کچھ لوگ اس گاؤں کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کچھ لوگ اس گاؤں کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کچھ لوگ اس گاؤں کے اندر نئے نئے فتنہ اور فسادات کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کچھ لوگ اس گاؤں کے اندر نئے نئے رسومات کو پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان میں سے میں ایک تازہ مثال دے دوں میں ابھی دو چار دن سے آپ کے گاؤں میں آتا ہوں میرا بھی گاؤں ہے اپنی گاؤں کی مسجد میں حصہ لینے کے لیے پڑھا کر آتا ہوں میں گاؤں کے چھوٹے چھوٹے بچے کو دیکھا کہ وہ ڈھول بجا رہے ہیں یہ شرمندگی کی بات ہے جب میں نے ان کے گارجین سے کہا تو کیا کہا بچہ ہے بجا لینے دیجیے ارے بھائی یہ بچہ ہے کرو گے بڑا ہوگا لیکن یاد رکھو کہ جس اولاد کو آپ نے ڈھول خرید کر بھیج دیا ہے اس اولاد سے آپ کیسے اچھی امید رکھ سکتی ہیں وہ کیسے جب وہ بڑا ہوگا تو آپ کے خواب کو پورا کرے گا جس طریقے سے آج وہ ڈھول پر ڈنڈا بجا رہا ہے کل ہو کر وہ آپ کی پیٹھ پر ڈنڈا بجائے گا کل آپ کے سر پر وہ ڈنڈا بجائے گا اور آپ روتے پھرے گا یہ نہ سمجھیے کہ یہ بچہ ہے نہیں بچے سے ہی اچھی تربیت کی جاتی ہے بڑوں میں تربیت نہیں ہوتی ہے جو تربیت کا دار و مدار ہوتا ہے وہ بچپن میں ہوتا ہے اس لیے اپنے دل و دماغ سے اس چیز کو نکال دیں کہ بچہ ہے ڈھول بجانے کا نہیں ایک چیز کو یاد رکھیے اگر سماج کو سدھارنا ہے معاشرے کو سدھارنا ہے تو ہمارے اگر بڑے بزرگ اگر
कोई बात बोलता है तो सुनना पड़ता, उसे समझे कि वो क्या बोल रहे हैं। ये नहीं कि वो बोल दिया हम उससे जाके लड़ पड़े, नहीं, उन्होंने बड़े मेहनत से इस गांव को सींचा है, संवारा है, और कुछ लोगों ने मिलकर इस गांव की छिपी को खराब करना चाहता है, मुआशरे को खराब करने की कोशिश कर रहा है। अगर आपके दरवाजे के सामने अगर कोई बच्चा ढोल बजा रहा है, आपकी जिम्मेदारी है उसको मारकर भगाए, या आपकी जिम्मेदारी अगर नहीं भगा रहे तो आप ही उसमें मुलाकात से कल कयामत के दिन आपकी भी पकड़ होगी। मैं जिस गांव में पढ़ाता हूँ आप जानते होंगे, मैं ना रहेगा, मैं 6 साल से पढ़ा रहा हूँ। मैं इससे पहले भी मिसाल दिया था कि जब मैं नया नया था वहाँ तो कुछ लोग इसी तरीके से बच्चे को ढोल बजा देते थे खरीद कर। मैंने उनके गार्जियन से भी कहा तो बोले हजरत अच्छा है, लेकिन आज जब आप नजर उठाकर देखेंगे तो वो बच्चा चमार से बढ़ गया। जब मैं छोटा था तो मैं देखता था कि ढोल बजाने के लिए चमार को लाया जाता था, अब चमार की जरूरत नहीं है, अब हमारे मुस्लिम समाज का बच्चा ही चमार बन गया, वो इस्लाम से निकल कर चमार बन गया है, वो ढोल बजा रहा है। लेकिन मुसलमान कौम इतनी बेरोस हो गई है, इतनी बेगैरत हो गई है कि उसको समझ में नहीं आ रहा कि हमारा मुस्लिम कौम का बच्चा चमार नहीं कर रहा है, चमार वाली हरकत कर रहा है कि वो ढोल बजा रहा है। और हम बहुत अच्छा कहते हैं मेरा बच्चा तो बड़ा अच्छा ढोल बजा रहा है, कल होकर आपका ढोल बजाएगा। मुसलमानों याद रखो, जो चीज छोटी सी बढ़ती जा रही है उसको रोकने की कोशिश करो, नहीं तो कल होकर यही चीज जब बड़ी हो जाएगी, जब फितना मजबूत हो जाएगा तो आप बचाने की भी कोशिश करेंगे और रोकने की भी कोशिश करेंगे, आप कमजोर पड़ जाएंगे। इसलिए हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि अगर कोई बच्चा ढोल बजा रहा है उसको डांट पकड़ कर भगाए। कोई अगर नगर फांस का ही अगर ताजिया बना रहा छोटा मोटा, नहीं, ये शरीयत ने इजाजत नहीं दिया इसकी। हमने देखा अभी लॉकडाउन लगा उसके बाद कुछ शादियां हुई, शादियों के अंदर कुछ लोग गाना बजाना बजाए, अपने आप को बहुत बड़ा 30 मार खा समझते, लेकिन उनको यह नहीं मालूम बेवकूफों की कल कयामत के दिन जब लट फेरेगा फरिश्ते तो वो भूल जाएंगे अपनी ताकत को और अपने नशे में जो चूर है वो नशा निकल जाएगा। आपको याद होगा कौने समूह की तारीख को उठा कर देख लो, कौने हुन की तारीख को उठा कर देख लो, दुनिया के अंदर ऐसी ऐसी कौमें आई है जिनके बारे में कुरान में आता है और हदीस के अंदर आता है कि वो बड़े से बड़े मजबूत से मजबूत दरख्त को हिला कर फेंक दिया। लेकिन जब अल्लाह ताला ने देखा कि ये मुतकब्बिर हो चुके, जब अल्लाह ने देखा ये घमंड हो चुके, तो अल्लाह ताला ने उसके घमंड को तोड़ दिया और एक ऐसी आंधी तूफान दी कि जिसकी जिस तरीके से आप देखे होंगे कि हवाओं के अंदर पन्नियां उड़ती हैं, उस तरीके से उसको उड़ा कर लपेट किया और चट्टानों में टकरा कर उसको जख्मी जख्मी और उसका नाम वो निस्फ किया। आज हमारे समाज के कुछ लोग समझते हैं कि हमें समाज के लोग कुछ नहीं कहेंगे, नहीं कहेंगे आपको कुछ लोग, लेकिन आप यह समझिए कि हम गाना बजाना करके कौन सा अच्छा काम कर रहे हैं, कौन से हम इबादत का काम करते हैं। ये गाना बजाना ईमान को कमजोर कर देता है। याद रखो मुसलमानों, हम लोग ये समझते हैं कि हमें गांव के जिम्मेदार कुछ बोलेंगे तो हम नहीं बजाएंगे, और कुछ लोग ये सोचते हैं, हमने एक दो मीनार में गया तो कुछ लोग एतराज किए, क्या एतराज का मतलब, तो उन्होंने इतराज किया। आपका सवाल आपकी जगह पर बहुत अच्छा है, काबिले मुबारकबाद है कि कम से कम आपका ईमान इतना तो जागा कि बोल उठी। लेकिन याद रखो मुसलमानों, हमारे जाने और ना जाने से गाना बजाना कम नहीं होगा। अगर आपके अंदर गैरत है, अगर आपके अंदर ईमान है, तो आप ये सोचिए कि जिस घर के अंदर अगर डीजे बजता है हम बारात में नहीं जाएंगे, जिस घर के अंदर डीजे बजता है हम बारात में नहीं जाएंगे, उसके घर का भोज नहीं लेंगे। भोज लेने का नहीं, सबसे आगे आपकी तगाड़ी होती है, भगवान सबसे आगे होते हैं और आप जाते हैं इमाम साहब के पास, इमाम साहब उसका डीजे बजाता, नहीं जाना चाहिए आपको बैठ करने के लिए। भाई इमाम साहब नहीं जाएंगे, किसी और को बुला लेंगे। ये मुस्लिम कौम ऐसी गिर गई है और इतनी अय्याशी में पड़ गई है कि इसको निकाह की फजीलत नहीं मालूम। निकाह को वो तरजीह नहीं देते जितना तरजीह वो डीजे बजाने को देते हैं, जितना वो तरजीह गाने बजाने को देते हैं। इसलिए अगर इमाम साहब जाए ना जाने से कोई फर्क नहीं। अगर आप बायकॉट करना चाहते हैं तो समाज जैसा चाहेगा वैसा बना सकते हैं। समाज अगर चाहेगा जिसके यहाँ डीजे बजा हम नहीं जाएंगे बारात, लाओ अपने बाप के घर से खरीद के बारात को, हवा निकल जाएगी इसकी। अगर आप चाहते हैं हमारे समाज के अंदर और मुआशरे के अंदर गाना बजाना ना हो, जिसने बजाया है उसके हम बारात में नहीं जाएंगे, उसका हम भोज नहीं खाएंगे। देखिए कैसे लोग इंसान बनता है, उसको शैतान बनाने में
दुनिया की तरह नाच नाचती है और गांव की लड़कियां खड़े होकर तमाशा देख रही है। ये गांव की बदअखलाकी है, ये बेहयाई है, शर्म का जनाजा निकल रहा है। हमारे गांव समाज की बहन बेटियां तमाशा देख रही है, महफिलें गर्म कर रही है। मुसलमानों याद रखो, मैंने कुरान की एक आयत तिलावत की, वो भी इन नास मई शरीर और हदीस। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह की बातों से गाफिल करने वाली बातों के खरीदार बनते हैं और बेसूचे समझे लोगों को भटकाते हैं। इस आयत की शान नुज़ूल देखिए, इस आयत की तफसीर को देखिए तो आपको मालूम चलेगा कि एक शख्स था हारिस, उन्होंने देखा कि कुछ लोग इस्लाम लाए नहीं है लेकिन वो छुप छुप कर कुरान को सुन रहे हैं। वो छुप छुप कर कुरान सुनकर, और कुरान में ये तासीर है कि जब सुन लेता है तो इंसान ईमान ले आता है। अब कुफारे मक्का को पेट में दर्द होने लगा, तबाही मच गई कुफारे मक्का के अंदर कि यार लोग तो धीरे धीरे इस्लाम कबूल कर रहे हैं, कुछ किया जाए, कुरान के मुकाबले में कोई ऐसी चीज लाई जाए कि लोग कुरान को सुनना बंद कर दें। लोगों ने आइडिया लगाना शुरू किया, खोपड़ी लगानी शुरू कर दी। हारिस नाम का एक शख्स था, वो तिजारत करने के लिए गैर मुल्कों में जाता था। उन्होंने बाहर से जाकर एक नचनिया को लाया, एक गाने वाली को लाया। उन्होंने कहा कुफारे मक्का को डलकर, और मक्का के अंदर आवाज थी कि ऐ लोगो, तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान सुनते हो, वो तो किस्सा कहानी है, आओ मैं तुम्हें सुनाता हूँ एक ऐसी चीज जो आपने देखा भी नहीं होगा ना सुना होगा, अनोखी चीज है, कुरान से भी अच्छा है। लोग वो लड़कियां नाचती थी, गाती थी, गाने बजाती थी और लोग उसको सुनते थे और कुरान से दुनिया पैदा हो जाती थी। मुसलमानों यहाँ पर सोचने की बात है कि उस टाइम में वो कुफार जो क्या किया, कुरान को न सुनने की वजह से उसने एक नचनिया बुलाया अपने गांव के अंदर। आज हम वही कर रहे हैं कुरान से दूर करने के लिए। वो कुफारे मक्का ने इस तरह की हरकत की थी, आज हम कुरान से दूर हटने के लिए आज हम ही गाना बजा रहे हैं। हमारे यहाँ कुफार में क्या गलती है, हमारे यहाँ कुफार में क्या कमी है, उन्होंने कुरान को न सुनने की वजह से एक नचनिया बुलाया और हम भी कुरान से दूर होने के लिए डीजे बाजे लगते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो अल्लाह के नबी की हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जमाना ऐसा आएगा कि तुम्हारे ऊपर पत्थरों की बारिश होगी, तुम्हारे चेहरे को मस्त कर दिया जाएगा, तुम्हारे अंदर मुसीबतें आएंगी, आफतें आएंगी, बलाएं आएंगी। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन चौंक गए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ऐसा भी हो सकता है? आपने फरमाया हाँ, कब? फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब देखना गाना बजाना आम हो जाएगा, लड़कों की महफिलें लगेगी, गाने की महफिलें लगेगी और उसको गर्म करने के लिए लड़कियों का इस्तेमाल किया जाएगा। उस कुरान की आयत को देख लीजिए, अल्लाह के नबी की इस हदीस को देख लीजिए, अपने समाज को देख लीजिए। आज हमारे समाज के अंदर यही हो रहा है कि आज समाज का लड़का नाचता है, गाता है, डांस करता है और उसकी महफिल को गर्म करने के लिए हमारे समाज की बहन बेटियां जाती है। इस हदीस में देखकर जाकर देखिए, अल्लाह की उस कुरान की आयत को सुने आपने, हदीस की रोशनी को आपने सुन लिया और अब बताइए कि हमारी क्या हालत है। हमने समाज को खोखला कर दिया है, हमने समाज के अंदर बिगाड़ पैदा किया है, हम समाज के अंदर बेहयाई बना रहे हैं। मुसलमानों याद रखो, ये डांस करने वाले कोई बाहर से नहीं आती, ये डांस को देखने वाली कोई बाहर से नहीं आती, हमारे समाज का लड़का होता है, हमारे समाज की लड़कियां होती है। आपको ये सोचने की बात करनी पड़ेगी कि जब हमारी कौम का ये बच्चा, जब हमारी कौम की ये बच्चियां, जब उसका ये रवैया है डांस करती है, तो इससे आने वाली नस्लें कैसी तैयार होगी? जब उसके ये अखलाक है, जब वो गाना बजाना करता है, जब वो रोड पर सड़कों पर नाचता है, तो उससे आने वाली नस्लें कैसी तैयार होगी? सोचो जरा, अगर इस तरीके की हरकत रही तो वह जमाना दूर नहीं कि आपकी औलाद कोठियां पर जाकर नाचे, आपकी औलाद सड़कों पर नाचेगी, पैसे लेकर नाचेगी, वह जमाना दूर नहीं जाएगा। इसलिए जरूरत इस बात की है कि हम अपने समाज को सुधारने की कोशिश करें, अपने समाज को अच्छाई की तरफ लाने की कोशिश करें, हमारे समाज के अंदर जो बुराई है उसको खत्म करने की कोशिश करें। ये सोचते हैं कि कोई हम पे जुर्माना लगा कर देंगे, भाई आप पर कौन जुर्माना लगाएगा? आप पे जुर्माना आपका खुदा लगाएगा और ऐसा लगाएगा कि आप जुर्माना देने के लायक भी नहीं बनेंगे। जहन्नम की आग ऐसी तैयार हो रही है कि जिसको आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। कुछ तो खुदा का खौफ रखो। आज ये हम समझते हैं कि अरे यार निकालने का तो क्या होगा, डीजे बजाने दो,
डीजे बजाना इस समाज के अंदर सबसे बेहयाई लाती है। आपने देखा होगा कि समाज के अंदर जो बहु बहन बेटियां हैं उसके अखलाक देख लीजिए कितने बदकार होते हैं, उस समाज की लड़कियां कितनी खराब होती जा रही है। इसलिए अपने समाज और माशरे से इस चीज को खत्म करने की कोशिश करें। खुदा का शुक्र है जिस तरीके से पहले एक सिस्टम बना था। मैं ये कहता हूँ या अय्युहल लदीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ये महीना एक ऐसा महीना है जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, फताब अलैहि, एक कौम की तौबा कबूल हुई है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर जो शख्स चाहेगा तौबा करना वो तौबा उसका हो जाएगा कबूल। इसलिए जरूरी है जो हमने कर लिया उसे छोड़े, उसे भूल जाए, गिले शिकवे छोड़े। ये नहीं कि फलाने का बेटा डीजे बजाए हम भी डीजे बजाएंगे, उससे कम है क्या? भाई आप कम नहीं है, आप बहुत ज्यादा है। लेकिन आप ये समझिए जो हुआ सो हुआ, जो बजाया सो बजाया, वो उसका ईमान था, वो जाने उसका खुदा जाने। लेकिन यहाँ पर से इस सिस्टम को खुदा के वास्ते बंद, खुदा के वास्ते अपने बहन बेटियां बहू की इज्जत को बचा लीजिए। अपने माशरे की नई नस्ल की अच्छी तरबियत की कोशिश कीजिए, अपनी नई नस्ल की अच्छी तालीम की कोशिश कीजिए। अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन याद रखो आज के बाद ये हमें हद कर ले। इस मस्जिद के अंदर ये आशूरा का दिन है और ये मुहर्रम का बाबरकत महीना है। आप ये अहद कर उतरे कि आज से हमारे घर के अंदर शादियां होंगी, हम डीजे नहीं बजाएंगे, हम गाना बजाना नहीं करेंगे। ये आप सबकी जिम्मेदारी है, आप सबके घर में आज नकल शादी होगी। ये कौन सा नया बाजी है, तुतलाबाजी? भाई हमारी औलाद लेकर आ गई, भाई औलाद बाप से बड़ा बेटा थोड़ी है, बाप बाप होता बेटा बेटा होता। अगर बेटा कहे नहीं हम गाना बजाना करेंगे, ठीक है बजा मैं जा रहा हूँ गाँव चले जाइए जिसको लाना लाओ। आप अगर चाहेंगे तो माशरे को सुधार सकते हैं। माशरे को सुधारने के लिए बाहर से कोई लोग नहीं आएंगे, माशरे को संवारने के लिए, अच्छा बनाने के लिए माशरे के लोग को ही खड़ा होना पड़ेगा। हम फिक्र करें अपने ईमान की, हम फिक्र करें अपने औलाद की। आज हम शादी ब्याह में डीजे पर गाना इतना खर्च करते हैं, वही खर्च को आप तालीम पर खर्च कीजिए। देखिए हमारे मुस्लिम कौम का बच्चा किस तरीके से तरक्की करता है। अगर आपको ज्यादा पैसे काटते हैं मदरसा मिसवारुल कासिया में डाल दीजिए, कह दीजिए कि भाई ये 5,000 हम डीजे का लाए थे, इससे कोई बच्चे की तालीम में लगा दीजिए, आपकी दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी। वो बच्चा हाफिज़े कुरान होगा, आपको कल कयामत के दिन आपकी हाथ पकड़ कर आपको जन्नत में लेकर जाएगा। मुस्लिम कौम की सबसे बड़ी बर्बादी यही है, मुस्लिम कौम की सबसे बड़ी तबाही यही है कि वो अय्याशी में पड़ गए, शादी ब्याह में इस तरीके से खर्च करते हैं कि वो भूल जाते हैं कि हम मुसलमान हैं कि नहीं। इसलिए कि जो हम शादी ब्याह में जो हम खर्च कर रहे हैं खुदा के वास्ते उसको हम अपनी कौम की तालीम पर खर्च करें। ऐसे भी बहुत सारे गरीब घराने में बच्चे हैं जो पैसे की बुनियाद पर डॉक्टर नहीं बन पा, इंजीनियर नहीं बन पा रहे। आपको मैं आपको चैलेंज करता हूँ, मैं आपको मशवरा दूंगा, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हमारे इस पैसे से कोई बच्चा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, मैं आपका पैसा मान रखवा दूंगा, ये मेरा दावा है। लेकिन आप उस पैसे को बेटा खर्च नहीं करें। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल मुबसिरीन तारीख वाले शयातीन, कि जो भला तुसरिफ, अल्लाह ने फरमाया कि फजूल खर्ची मत करो। फजूल खर्ची वो करता है जो शैतान का भाई होता है। अब आपको यहाँ पर यह समझना है कि हम इंसान हैं या हम शैतान हैं, हम मुसलमान हैं या हम शैतान हैं, ये फैसला हमारा और आपका। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं इस समाज का बच्चा हूँ, मैं इस समाज की फिक्र करता हूँ कि हमारा समाज अच्छा से अच्छा बन जाए, हमारे समाज का बच्चा अच्छे से अच्छी तालीम हासिल करने वाला हो, हमारे समाज की बच्चियाँ हया पाकदा बन निकले, बेहूदा हरकतें ना निकले, उनके अंदर बेहयाई ना आए। मैं ये चाहता हूँ कि सब मिलजुल कर इत्तेहाद के साथ रहे, इज्तिमाईयत को बरकरार रखें, इसी का नाम मुस्लिम समाज है। हम जहाँ भी रहें, जिस तरीके भी से रहें, जैसे भी रहें, लेकिन अपनी शनाख्त को बरकरार रखें, अपनी पहचान को बरकरार रखें। हमें अपने आप में सोचें कि हम मुसलमान हैं, हमारा धर्म इस्लाम है, इस्लाम जो कहता है हम इस्लाम के मानने वाले हैं, इस्लाम को फॉलो करने वाले हैं, इस्लाम के चाहने वाले हैं, हम नबी पे मरने वाले हैं, नबी के फरमा बरदार हैं, ये सोच कर अपनी जिंदगी गुजारे। गैर क्या कर रहे हैं उसको हम नहीं सोचे। आज आशूरा है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में गए तो आपने देखा कि कुछ यहूद नसारा रोजा रख रहे हैं दसवीं का। आपने मालूम किया भाई ये रोजा क्यों रख रहे हैं? क्या आज के दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को निजात दी?
आपने फरमाया बस दो मिनट, आपने फरमाया कि तुम दसवीं के साथ एक आठवीं करो। जरा इस हदीस को समझो, अल्लाह के नबी ने फरमाया मन तशब्बा बि कौमिन फहुवा मिन, ये यहूद और नसारा एक दिन रोजा रखते हैं, तुम दो रोजा रखो, नबी दसवीं या दसवीं का मतलब यह कि किसी भी को चीज चाहे अच्छाइयां हो बुराइयां हो किसी भी चीज में हम मुशाहदा नहीं इख्तियार कर सकते। तो हम कैसे गैरों का इख्तियार करें तरीका, हम कैसे गैर लोग जो हिंदू हैं जो काफी हैं वो गाना बजाना करते हैं, हम भी गाना बजाना कर रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया कि जी अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो कौम जिस कौम की मुशाहदा करेगा कयामत के दिन उसी के इसको उठाया जाएगा। आज हमारे गाँव की कुछ लड़कियां कुछ नौजवान बड़े बोलते हैं लेकिन सुनेगा कौन, वो जाते हैं दसवीं तारीख को मुहर्रम देखने, नवी तारीख को मुहर्रम देखने के। लेकिन याद रखो मुसलमानों, इस दिन की तारीख को हमें समझना होगा। कुछ औरतें सोचती हैं मैं के चली जाती हूँ, कोई नारी क्या चली जाएगी, वहां से जाकर देखेंगे। भाई आप जहां से भी देखो, लेकिन आप जहां से भी देखेंगे आपका खुदा वहां से देख रहा होगा। इसलिए आज की तारीख को हमें समझना चाहिए। अभी इमाम साहब ने फरमाया दसवीं तारीख का दिन था जिस दिन हजरत हुसैन को शहादत मिली। आपको याद होगा हजरत हुसैन रजी अल्लाह, में मुख्तसर एक मिनट के लिए बात बोल रहा हूँ कि हजरत हुसैन जिन्होंने अपने आप को मिटा दिया सिर्फ दीन इस्लाम का परचम बुलंद करने के लिए, सातवीं रोजे से सातवीं मुहर्रम के दिन से आपका खाना पीना बंद कर दिया, आपका पानी बंद कर दिया, आपके छोटे बेटे अकबर अली उन्होंने तलवार निकाली, उन्होंने जंग की, यहाँ तक के एक करके दे करके यके बाद फिर सबकी शहादत हो गई। आप छोटे बच्चे अली असगर को लेकर हाथ में आते जो छह महीने का है, उस कौन को ललकारा हजरत हुसैन ने, फरमाया लोगों दुश्मनी हमारी आपसे है, जो करना है मुझे करो, इस बच्चे ने आपका क्या बिगाड़ा है, इस बच्चे को भूख लगी है, इस बच्चे को प्यास लगी है, इस बच्चे को एक घोट पानी पिला दो। लेकिन सारे कौम के अंदर थोड़ी भी तरस नहीं, उन्होंने पानी की जगह पर तीर से निशाना मारा और अली असगर छोटा सा छह महीने का बच्चा उसको जाकर यहाँ पर लगा पिवस्त हो गया, वो शहादत पा गया। हजरत हुसैन ने चुल्लू में खून को जमा किया, आसमान में फेंका, या रब्बे करीम तू देख रहा इस छोटे बच्चे जो चल कर नहीं आ सकते हैं, मैंने उसको गोद में लेकर आ गया। इन सारी कौम ने उसको भी शहादत दे दी। यहाँ तक हजरत हुसैन आगे बढ़े, आपको शहादत मिली। मैं पूछना चाहता हूँ मुसलमानों, आपके घर के अंदर जनाजा रखा होगा, आपके घर के अंदर मैयत होगी, आपका दिल गवारा करेगा कि आप घर में जाएंगे, आपका दिल गवारा करेगा कि हम मुहर्रम को देखने जाएंगे, नौवीं तारीख को अगर दसवीं तारीख, अगर आपका दिल गवारा करता है कि हमारे घर के अंदर मैयत रखी रहेगी हम जाएंगे हम जा सकते हैं। आपको सोचना होगा क्या दसवीं तारीख को हजरत हुसैन की शहादत हुई थी, जनाजा रखा हुआ इसी दिन की तारीख में, हम कैसे हमारा ईमान चाहेगा कि हम जाकर लाठियां देंगे ढोल छुए। इस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, आपके जो सबसे निराले नवासे हैं नाती है, उनकी शहादत हुई, उनको लोगों ने बेदर्दी से शहीद कर दिया और हम लोग मजाक बना दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे उनके नाती को शहादत मिली और हम लोग जाकर यजीदी बनते हैं, इब्ने ज़ियाद बनते हैं कि नहीं हम हुसैनी नहीं हैं, हम नबी के वाले, हम नबी के चाहने वाले नहीं हैं, हम मुहर्रम देखेंगे। मुसलमानों याद रखना होगा आज की तारीख को, इसलिए हमें और आपको समाज को सुधारने की कोशिश करनी है। अगर कोई बड़े बोल रहे हैं हमारे बच्चे को भाई ये गलत है, आप उसका सपोर्ट कीजिए, बच्चे का नहीं। अगर आज अपने बच्चे का आप सपोर्ट कर रहे हैं उसका दिल बढ़ेगा, उसका मन बढ़ेगा, कल होकर वो ढोल भी बजाएगा और आपको भी बजाएगा, कल होकर इससे बड़े बड़े फितने गांव के अंदर करेगा, फसाद भी करेगा। इसलिए आपके अंदर आप हमसे मतलब बड़े हैं, आपको जिस तरीके से जिस हिकमत से हो जैसे भी हो, अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके से हम लोग अपनाएंगे ये तरीका, तो हमारे गांव के अंदर से ढोल बंद हो जाएगा, हमारे गांव समाज के अंदर से ये गाना बजाना बंद हो जाएगा। खुदा के वास्ते आप जुमा के दिन इस चीज़ को इंतखाब करें। मैंने जिम्मेदारों से भी इस चीज़ की बात रखी, मैं जिम्मेदारों से भी कहा कि आप इस चीज़ को, और मेरा मकसद असल यही था कि खासतौर से इस आज की जो तारीख है उसको रखना और इस गांव के अंदर जो नए नए खुराफात पैदा हो रहे हैं उसको दूर करने के लिए मैंने यहाँ पे सब कुछ हो रहा है। तो आप लोग सोचिए विचारिए, मैं बड़े अदब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, अगर आप बोलेंगे आप पाँव पकड़ने में पाँव पकड़ने को तैयार हूँ खुदा की कसम, लेकिन आप इस चीज को छोड़ दीजिए, आप विचारिए मशवरा कीजिए कि इस तरीके से हम अगर मशवरा करेंगे ये तरीका अपनाएंगे तो हमारे गांव समाज से ये गाना बजाना खत्म हो जाएगा
तो इंशाल्लाह उस चीज को आप लोग कीजिए। जुमा आने वाला है, जुमा के अंदर इंशाल्लाह आप लोग बैठे बैठे जैसे भी करके इस गांव को सुधारिए। इस गांव की किस्मत आपके हाथ में। और मैं अपने नौजवानों से भी जाते जाते एक बात कह दूं कि गांव सिर्फ गांव ही नहीं बल्कि मुल्क का मुस्तकबिल ये नौजवान है, मुल्क का फ्यूचर ये नौजवान है। इस गाँव समाज की रीढ़ की हड्डी हमारा नौजवान है और हमारे नौजवान बच्चियां हैं। अगर हमारा नौजवान सुधर जाए, हमारी नौजवान बच्चियां सुधर जाएगी, खुदा की कसम कहता हूं मस्जिद के अंदर हमारा समाज ऑटोमेटिक सुधर जाएगा। जरूरत इस बात की हमारे गांव का नौजवान सुधर जाए। प्लीज खुदा के वास्ते मैं आपसे कहता हूं, आपसे कोई विदेशी नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है आपसे। मैं चाहता हूं कि मैं मुसलमान हूं, आप भी मुसलमान हूं। मैं चाहता हूं मैं जन्नत में जाऊं तो आप भी जन्नत में जाए। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए यही चाहता है, अच्छाई चाहता है। मैं चाहता हूं कि आप खुश नसीब बने, आप अच्छे बने, ये इगड़े पिगड़े मत बने, इधर उधर के बेतुकी बातें मत लेना। इसलिए हमारे अपने नौजवानों से गुजारिश करूं कि आप मुल्क के फ्यूचर नहीं बल्कि समाज की भी रीढ़ की हड्डी है। इसलिए आप खुदा के वास्ते सुधर जाए। और हमारी बहनें भी अपने घरों के अंदर रहने की कोशिश करें और बाहर निकलने की कम कोशिश करें। और हमारा नौजवान आप नमाज पढ़ने की भी पाबंदी करें। और आप अगर सुधर गए, आप अच्छे बन गए, आप नेक बन गए, आप एक बन गए, तो इंशाल्लाह हमारा समाज ये फूलों का गुलदस्ता बन जाएगा। हमारा समाज एक अच्छा समाज बनेगा, हमारा समाज मुस्लिम समाज बनेगा। अल्लाह ताला इन चंद बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। चूंकि हमारे मेहमान खुसूसी